हे भगवान, मैं अपने बच्चों को कहाँ सुरक्षित रखूंगी? कोई मजबूत घर मिल ही नहीं रहा। बारिश का मौसम भी आने वाला है। रानो की दोस्त बिंदिया चिड़िया उसके पास आती है। दोस्तों, ये रहे हमारी आज की वीडियो के प्यारे सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स के नाम। फरहाना खान, अंजुम, हिना। जो नहीं चुने गए, चिंता मत करो, अगली बार तुम भी बन सकते हो जंगल के सुपरस्टार। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं मैं आपका नाम अपनी कहानी में लूं, तो देर किस बात की, जल्दी से कमेंट करके अपना नाम हमें भेजिए। उसके पास आती है। क्या हुआ रानो, आप इतनी परेशान क्यों हैं? बिंदिया, मुझे अपने आने वाले बच्चों की चिंता है। मुझे एक सुरक्षित घर चाहिए। मैंने बड़े बुजुर्गों से एक जादुई पपीते के पेड़ के बारे में सुना है। कहते हैं कि वह पेड़ सच्चे दिल की मुराद पूरी करता है और पपीतों का एक मजबूत घर बना देता है। सच में? मुझे वहाँ जाना होगा। रानो उस जादुई पेड़ को ढूंढ लेती है। पेड़ बहुत विशाल और शांत है। रानो हिम्मत करके पेड़ से बात करती है। हे जादुई पेड़, क्या आप मेरी मदद करेंगे? मुझे अपने बच्चों के लिए एक घर चाहिए। मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। मैं तुम्हें पपीतों का सबसे सुंदर घर दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। तुम्हें हर रोज सुबह शाम मेरे लिए सच्ची खुशी का एक गीत गाना होगा। तुम्हारी खुशी ही इस घर की मजबूती होगी। मैं वादा करती हूँ, मैं हमेशा खुश रहूंगी और आपके लिए गाऊंगी। रानो के गीत गाते ही पेड़ पर सुनहरे पके हुए पपीते उगते हैं और आपस में जुड़सल घर बन जाता है। रानो खुशी खुशी उसमें अपने अंडे देती है। जंगल के बाकी पक्षी जैसे तोता परिवार, बंटी कबूतर परिवार और बिंदिया चिड़िया का परिवार उसे बधाई देने आते हैं, लेकिन कालू कौवा का परिवार दूर से जलता है। वाह रानो, आपका घर तो बहुत खूबसूरत है। खुशी का गीत? देखता हूँ ये खुशी कब तक टिकती है। कुछ दिन बीत जाते हैं। रानो हर रोज खुशी के गीत गाती है और उसका घर और भी चमकदार होता जाता है। ऊपर आसमान में एक घमंडी और दुष्ट बादल ये सब देख रहा था। उसे रानो की खुशी से नफरत हो जाती है। इतनी खुशी, एक मामूली चिड़िया की इतनी हिम्मत। मैं इसकी खुशी को अपने तूफान में बहा दूंगा। इसे पता चलेगा कि सबसे ताकतवर कौन है। कालू कौवा रानो के घर के पास आता है और उसे ताना मारता है। रानो, सुना है आपका घर आपकी खुशी पर टिका है। अगर किसी दिन आप दुखी हो गईं, तब क्या होगा? रानो, सुना है आपका घर आपकी खुशी पर टिका है। अगर किसी दिन आप दुखी हो गईं, तब क्या होगा? ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं हमेशा खुश रहूंगी। लेकिन कालू की बात रानो के दिल में एक छोटा सा डर पैदा कर देती है। उस शाम जब वो गाती है तो उसके गीत में हल्की सी चिंता होती है। पपीते के घर की एक दीवार थोड़ी सी नरम पड़ जाती है। दुष्ट बादल रानो के मन का डर महसूस कर लेता है और काला होने लगता है। आसमान में अंधेरा छा जाता है। तेज हवाएं चलने लगती हैं। सभी पक्षी अपने अपने घरों में छिप जाते हैं। अंदर आ जाओ सब, जल्दी करो। ये कोई आम मौसम नहीं है। हवाओं का रुख अच्छा नहीं है। मुझे बहुत घबराहट हो रही है। ऐसा अंधेरा तो मैंने कभी दिन में नहीं देखा। लगता है जंगल पर कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है। देखा, मैंने कहा था ना, खुशी के गीत ज्यादा दिन नहीं चलते। ये प्रकृति का नियम है। तूफान आता है और कमजोरों को बहा ले जाता है। लेकिन उस बेचारी रानो का क्या होगा? उसका घर तो फलों का है। ये उसे सोचना चाहिए था। जादुई चीजों पर भरोसा करने का यही अंजाम होता है। हम अपने मजबूत टहनियों वाले घोंसले में सुरक्षित हैं। उसे भी अक्ल से काम लेना चाहिए था। गुटरगू, गुटरगू, ये तो बहुत भयंकर तूफान आने वाला है। हमें दरवाजे और खिड़कियाँ अच्छे से बंद कर लेनी चाहिए। मुझे तो रानो और उसके अंडों की बहुत चिंता हो रही है। क्या हम उसकी कोई मदद नहीं कर सकते? इस तूफान में बाहर निकलना अपनी जान जोखिम में डालना है। अभी हम सब असहाय हैं। बादल जोर से गरजता है और बेरहम बारिश शुरू कर देता है। पानी की मोटी मोटी बूंदें सीधे पपीते के घर पर गिरती है। घर गलने लगता है।
दीवारों से पानी टपकने लगता है। नहीं, मेरा घर, मेरे अंडे। वो गाने की कोशिश करती है, लेकिन उसके गले से सिर्फ डर भरी आवाज निकलती है। मैं खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, वो रोते हुए गाती है। उसका झूठा गीत घर को और तेजी से कमजोर बना देता है। घर की छत लगभग गल चुकी थी। ठंडा पानी सीधे अंडों पर गिरने लगता है। रानो को लगता है कि अब सब खत्म हो जाएगा। वो अपने बच्चों को नहीं बचा पाएगी। नहीं, प्लीज रुक जाओ। कहाँ गया तुम्हारा खुशी का गीत? अब गाओ। बाकी पक्षी दूर से ये सब देखकर असहाय महसूस करते हैं। वे रानो की मदद करना चाहते हैं, पर तूफान बहुत तेज था। मेरे बच्चों, मत डरना, माँ तुम्हारे पास है। चाहे ये दुनिया रहे न रहे, मेरा प्यार तुम्हारे साथ है। जैसे ही रानो के दिल का सच्चा दर्द और प्यार उस गीत में ढलता है, एक चमत्कार होता है। जादुई पेड़ तेजी से चमकने लगता है और उसके घर को हरे बांस के घर में बदल जाता है। रानो, मुझे तुम्हारी झूठी खुशी नहीं चाहिए थी। मुझे तुम्हारे दिल की सच्चाई चाहिए थी। चाहे वो खुशी हो या दर्द, सच्चा भाव ही असली ताकत है। दुष्ट बादल यह देखकर हैरान रह जाता है। रानो की सच्चाई की ताकत के आगे उसका घमंड चूर चूर हो जाता है और वह फटकर बिखर जाता है।